गुड मॉर्निंग फैमिली। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। इतनी गर्मी है फैमिली की मन परेशान हो गया है। आइए एक खुशखबरी आप लोग को आज के ब्लॉग में दिखाते हैं। आज पहली बार जहां हम रहते हैं वहां पर ढंग से थोड़ा बारिश हो रही है। थोड़ा सा बारिश होकर जब बंद होता है ना तो बहुत गर्मी शुरू हो जाता है, लेकिन आज थोड़ा सा मन से बारिश हो रही है। आप लोग देख सकते हैं, बहुत खुश हैं हम। कम से कम गर्मी ख़त्म हो जाए। बहुत गर्मी है इधर। आप लोग अगर इधर रहते होंगे तो पता चलता ही होगा। मेरा घर ना रोड के किनारे ही पड़ता है, इसलिए गाड़ी आते जाते रहती है। आप लोग देख सकते हैं, मैं बारिश से बहुत खुश हूँ आज। फैमिली सबको गुड डे।